अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर मज़हर इकबाल। आज जो हमारी वीडियो का उन्वान है वो मुर्गे को या छोटे चूज़ों को सर्दियों का मौसम है, खांसी लग जाती है, तो उस हवाले से आज मैं आपको बहुत ही बेहतरीन इलाज बताने वाला हूं। खुर करने लग जाती हैं, गले के अंदर उनका कोई भी छोटा मोटा खराश का मसला बन जाता है, तो ये बहुत ही लाजवाब नुस्खा है। तो वीडियो की डिटेल में जाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी घंटी के निशान को भी ज़रूर दबा दें, ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं वो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो ये बहुत ही अच्छा सिरप है और इसके अंदर ड्राप भी इसी सिरप के साथ मौजूद होता है। और जो छोटे चूज़े हैं उनके लिए ड्राप है, और जो बड़े मुर्गे हैं या मुर्गियाँ हैं उनके लिए 6 माह से जो ऊपर हैं उनके लिए सिरप है। तो आपने किसी भी मेडिकल स्टोर से या फार्मेसी से आपको हाइलेक्सा के नाम से ये ड्राप भी मिल जाएगा और सिरप भी मिल जाएगा। इसकी मैं पिक्चर स्क्रीन पे आपको शो कर देता हूँ। ये दिखा कि आप किसी भी मेडिकल स्टोर या फार्मेसी से आपको आसानी के साथ मिलने वाला है। करना आपने ये है कि जो 6 माह से ऊपर हैं, अगर उनको खांसी लग जाती है, गले में खुर की आवाज़ आती है या खराश हो गई है, तो गला थोड़ा सा स्वेलिंग हो गया, तो इसके लिए आपने करना ये है कि 2 ml सिरिंज के ज़रिए भरें, सुबह 2 ml शाम को दें। इंशाल्लाह 2 से 3 दिन मुसलसल देंगे तो इंशाल्लाह इसके साथ काफ़ी हद तक जो उनका गले के मसाइल हैं इंशाल्लाह इसके साथ बेहतर हो जाएंगे। और जो चूज़े हैं तो उस हवाले से आपने उसके 5 कतरे सुबह 5 कतरे शाम अपने चूज़े को पिलाने हैं जो 3 माह के हैं, और जो अभी 1 दिन से 1 माह के लिए तक हैं उनके लिए 2 कतरे सुबह 2 कतरे शाम आपने पिलाने हैं। ये आपने 6 से 7 दिन बाकायदगी के साथ इस्तेमाल करें, ताकि जो भी अंदर इन्फेक्शन है वो इंशाल्लाह इसके साथ बेहतर हो जाएगा। और इसके अंदर 2 से 3 दिन के अंदर तो काफ़ी ज़्यादा आपको अच्छा रिज़ल्ट मिल जाएगा, लेकिन कोशिश करें आप 6 से 7 दिन बाकायदगी के साथ इस्तेमाल कराएँ ताकि इसका अच्छा रिज़ल्ट मिले। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगेगी, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि किसी और भाई का भी फ़ायदा हो सके।